क्या आप जानते हैं डायाफ्राम शरीर की सबसे मुख्य श्वसन मांसपेशी ब्रीदिंग मसल है। यह फेफड़ों के ठीक नीचे स्थित होती है और सांस लेने की प्रक्रिया को नियंत्रित करती है। हिचकी वास्तव में डायाफ्राम में होने वाली एक अनैच्छिक ऐंठन स्पैज़म है। जब डायाफ्राम अचानक से नीचे की ओर खिंचता है तो हवा गले के वॉयस बॉक्स से तेजी से टकराती है, जिससे हिक की आवाज आती है।